एक छोटे से गांव में रहती थी एक चालाक बिल्ली। नाम था निंजा कैटी। दिन में वह आम बिल्ली जैसी लगती, लेकिन रात को बन जाती निंजा योद्धा। उसने बचपन से ही मार्शल आर्ट सीखा था एक बूढ़े मास्टर से। गांव में चूहों का आतंक था, पर निंजा कैटी सबसे तेज थी। एक रात चूहों के सरदार ने अनाज चुराने की योजना बनाई। निंजा कैटी ने अपनी सूंघने की शक्ति से उनका ठिकाना ढूंढ निकाला। काली छाया बनकर वो छतों से उड़ी और सीधे दुश्मनों के बीच पहुंची। एक एक करके सबको चकमा देकर अनाज वापस ले आई। गांव वाले नहीं जानते थे कौन था उनका रक्षक। बस कहते किसी नायक ने मदद की।